येथील गुंड नीरज मारवाडी याने दारू पिण्यासाठी पैसे मागितले जोगेंद्र याने पैसे देण्यास नकार दिला याचा राग मनात धरून आरोपी नीरज याने दगड आणि लादीने नीरजवर हल्ला केला यात नीरजचा पाय मोडला गेला असून डोक्यात गंभीर इजा देखील झाली मेरा नाम जोगेंद्र कौल रावत है मैं दीपक किराना स्टोर जा रहा था और रास्ते में मैं कैसे पैसा मांग रहा था नीरज मारवाड़ी और नहीं दिया तो पीछे से पत्थर मार दिया, लादी उठा के, फिर मेरा पैर पकड़ के मोरोड दिया, तोड़ दिया, मुझे खिसता वाले जा रहा था। दारू पीने के लिए पैसा मांग रहा था। हाँ बंदा है। 25 तारीख शाम चार पांच बजे। मेरा पहचान विषय नहीं क्या नहीं मेरा कोई पहचान नहीं। ऐसे रस्ते पकड़ के पैसा मांगा हथियार लादी उठा के नीचे पड़ा था वही मार दिया और मेरा पैर पकड़ के खींच के ले जा रहा था दीपक दि, किराना स्टोर के पास बाथरूम है सरकारी उसी के पास लेके जा रहा था पुलिस की किया पुलिस वाले बोले उसको पकड़ लिया है कार्रवाई चालू है सद्या नीरजवर वर उल्हासनगर मध्यवर्ती रुग्णाल उपचार सुरू पुलिस आरोपी नीरज लटक के जो है इसमें से जो आरोपी जो है नीरज भरत जैन ये और इसमें तो इसमें से कंप्लेन एक दूसरे को पहचानते हैं मगर इसने जो आरोपी है इसमें ये तो इधर का क्या भाई है क्या इधर शाना बनता है क्या ऐसे बोल के सामने वालों को बात कर फिर कंप्लेन को बात करके उसको गुस्सा दिलाया और बाद में उसके साथ झगड़ा किया और झगड़ा करने के उसके कंप्लेन के सर में पत्थर डाल दिया जान लेने की इरादे से तो इसकी वजह से इसमें ऑफिस रेज हो गया 30307 के हिसाब से तो उसको कली ऑफिस रजिस्टर करके उसको अरिष्ट किया है आज सर विरासत में कितने दिन के लिए पूरी राशि मिली है ये पीसी लिया है माननीय कोर्ट ने इसको पीसी रिमांड दिया है इसके ऊपर कोई पहले कोई हाँ एक एक मामला भी दर्ज है छानबीन करके उसको कड़ी से करके उसके तपास करके अच्छे से कार्रवाई करके दरम्यान उल्हासनगर शहरात काही दिवसांपासून गुन्हेगारीत वाढ झाली असून पोलिसांचा धाक राहिला की नाही असा प्रश्न उपस्थित केला जातोय आकाश सहाने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा